kids are a wristwatch and a remote control car. That's how the other two objects came into being, which are R7, the wristwatch which Kiko wears, and the remote control car, which actually is Super Speedo. So it's not a remote control car in this show. In this show, it's a smartest car which is ever conceived. It's probably, you know, way ahead technology, which probably, you know, has only been imagined, because it runs on voice command. This is an interactive tab through which Kiko commands the car, and the car runs. So, full of gadgets. It's got all different kinds of, you know, gadgets inside. It's heavily loaded, and that's what Super Speedo is. Right, and it's amazing. I mean, I think it captures a lot of fancy of not just kids. I mean, who would not like to have a car like yes, that? Yes, of course. Yeah? So how is Kiko connected to singing, dancing, and how come this song has come about? Yes, so Kiko, apart from the other qualities that he has, he's a role model. He's liked by parents. Every parent, you know, actually he's the only role model where parents would, you know, approve of such a role model, because he is emulated by kids, and parents don't mind that. So that's the kind of role model Kiko is. And Kiko and Super Speedo both have a great taste of music. So when we were doing a research on Kiko later on, after we launched the show, we asked kids what are the aspects of Kiko which you really like. And they all said that, you know, Kiko has got this fantastic hairstyle. Kiko has beautiful, you know, whatever he wears, that's so cool. So he's super cool. He's got a fantastic hairdo. He dances so well, and he's got a swag. So that word swag actually, you know, stuck a chord with us, and we thought asking the kids again what kind of music were they listening to, and across cities, everywhere, it came out that they were listening to only one singer, and that singer is. Would you like to say the name? It's anybody's guess. So, kids love Badshah. So, yes. So the name which came up was Badshah, the king of rap. He's also got the swag. He's got the fantastic, you know, clothes and style, and he needs no introduction, because he's one of the finest performers in the Indian music industry now. So we decided for this summer, we will do a lot of things for Kiko. First of all, we wanted to give more new episodes of Kiko to the kids. We are launching 26 new episodes. We are launching 4 new telemovies for Kiko. And we are doing a summer delight for kids in this summer, which is a surprise which will unveil very soon. So, without further ado, let's invite Kiko and Badshah on the stage. गाना क्या बात है चलो कहाँ बोलूँ बोलो मैं कुछ नहीं किया Ranajay, could you please come on stage for the photo op as well? The बच्चों ने मेरे लिए ताली मारी यार मेरी इतना बढ़िया डांस किया Thank you, kids. Thank you, Badshah. Thank you, Kiko. Kiko, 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 go. Go off stage, and y'all were amazing. Y'all were simply amazing. Yeah? Kiko. So,
Acha, your songs are so popular. I mean, obviously they are popular. I don't need to say that they are. But you know, you strike a different chord with kids. Kids tend to like your song a lot. So, do you have a secret recipe that you tend to put in your songs or things like that that get kids going? मुझे लगता है जब मैं छोटा होता था तब जब मैं खिलौने वगैरह लेने जाता था या कोई गाने सुनता था तो मुझे लगता था कि अगर इस खिलौने की कंपनी का मालिक मेरे को बना दे तो मैं कितने अच्छे अच्छे खिलौने बनाऊंगा तो मैं अभी भी वही बच्चा हूँ तो मुझे लगता है कि मैं वही चीज़ें बनाता हूँ जो मेरे को अच्छी लगती है तो आई थिंक दैट इज़ व्हाई आई यू नो एक कनेक्शन है मेरा किड्स के साथ सो ये जब हम लोग ने गाना बनाया हमने जब आपको अप्रोच किया because we knew that you were so great with kids and all. Yeah. So what was the thought process that went into creating a song like this? I was excited tha because Kiko is a superhero hai jo I think har bahar ka to mujhe pata nahi lekin India ka har bachcha banna chahta hai. Bahut smart hai, swag hai, ek gaadi hai bahut sahi si aur ghadi hai bahut sahi aur usme se gaadi nikalti hai. So I think ye mere bhi shauk hai. To main bahut excited tha to aur मतलब मेरे लिए आई थिंक बहुत इजी हो गया था कीगो के कैरेक्टर में आना और उसके लिए गाना लिखना एंड जो मेरे स्किल्स हैं फिर राइटिंग स्किल्स हैं जो म्यूजिक स्किल्स हैं मैंने वो यूज़ किए आई मेड श्योर कि गाना सबको अच्छा लगे तो मेरे घर में बड़े लोग भी गा रहे हैं मेरे सोनी के ऑफिस में भी सारे लोग गा रहे हैं क्योंकि आई थिंक इट्स अ वेरी इजी सॉन्ग सबको याद हो जाता है इजीली एंड आई थिंक दैट्स द की बच्चों के लिए गाना बनाते हुए कि कीको के पास जैसे गैजेट से कोई हमारे लिए बना दे तो कितना कूल हो जाएगी सीरियसली गाड़ी ऐसे वॉच वो नहीं हो सकता शायद इसलिए हम लोग इतना एंजॉय करते हैं कीको को देखना वो यू नो वो जो कुड हैव बीन जो चीज है वो आई थिंक दैट इज व्हाट एक्साइट्स अस अबाउट कीको एंड उसकी गाड़ी सुपर स्पीड सो वन थिंग दैट आई वांट टू शेयर विद यू ऑल इज दैट कि जब भी बादशाह शूट पे आए थे और हमने जो शूट किया था तब बादशाह जब बच्चों के साथ आ गए शूट करने के लिए तब एक अलग एनर्जी हो गई थी आपकी हाँ तो वो एक्सपीरियंस कैसा था शूट का बड़े लोगों के साथ तो रहती हैं बट बच्चों के साथ एक अलग मजा आता है उनका नजरिया चीज़ों को देखने का ये मैंने ये पहना हुआ था तो कहते हैं पॉटी कलर क्यों पहना हुआ है आप कोई ढंग के कपड़े क्यों नहीं पहनते मैं मुझे फैशन लग रहा था उनको कुछ और लग रहा था तो एक वो नजरिया बड़ा मजेदार होता है तो बहुत ही एक मतलब रेगुलर चीज से हटके जब किसी चीज में बैठते हो उनका परसेप्शन आई थिंक इट्स अमेजिंग इट्स ब्यूटीफुल जैसे वो दुनिया को देखते हैं जैसे वो कीको के साथ इंटरेक्ट कर रहे थे इट वाज अमेजिंग मैन इट्स ऑलवेज अमेजिंग सो क्लियरली बादशाह द किड्स वर ऑब्वियसली ह्यूज बादशाह फैन एंड दे गॉट बेंट बॉन्कर्स बादशाह के अराउंड बट बादशाह वाज प्रीटी मच लाइक अ किड हिमसेल्फ हु वाज सो बबी एंड बहुत थोड़ा सा एम्बैरेसिंग हो गया था उस टाइम सो कूल सो शुड वी जस्ट ओ या आई थिंक हमने आई थिंक पीपल एट सोनी ये हैव रियली वर्कड हार्ड इन क्रिएटिंग दिस वीडियो आई प्लीज एक बार देखते हैं वीडियो या ऑलराइट ये गाने किड्स को पसंद आते हैं सो ये भी कुछ ज्यादा डिफरेंट नहीं था बट थोड़ा सा ब्रीफ था जिसके अकॉर्डिंग काम करना था चाहे वो डीजे वाले बाबू हो चाहे पिटो पार्टी शुरू हुई हो चाहे कीको का गाना हो सभी बच्चों के लिए हैं बट ये थोड़ा एक ब्रीफ था कीको के कैरेक्टर के लिए तो उसके लिए काम किया अच्छा लगा बहुत अच्छा है इनकी टीम बड़ी मजेदार है कीको बहुत मजेदार है हाँ फिल्म आ रही है कीको की गाने आ रहे हैं होपफुली बट मैं चाहता हूँ बाहर जाके खेले भी थोड़ा और हमेशा मतलब टीवी ना देखे बट एक हेल्दी बैलेंस होना चाहिए बाहर जाके फिजिकल एक्टिविटीज़ करें और कमरे में ऐसी चीज़ें देखें जो उनकी सेंसिबिलिटीज को टिकल करें सब करें गाने को मुझे कंसेप्चुलाइज करने में 10-15 दिन लगे और उसके बाद बनाने में आई थिंक 5 दिन लगे गाड़ी बहुत खर्चा हो गया और क्या बताऊँ हो गया अब तो ले ली हाँ यार जिनका भी गाड़ियों का शौक है आई थिंक उनके लिए ये जो रोल्स रॉयस गाड़ी है काफ़ी आई थिंक एक अल्टीमेट कार होती है एंड आई थिंक भगवान की ब्लेसिंग है कि मैं इस लायक हो सका कि मैंने एक गाड़ी खरीद ली तो और तो मैं कुछ नहीं कहूँगा एक हैप्पी मोमेंट था इंस्टाग्राम पे काफ़ी ज़्यादा लाइक्स आ गए तो जब आप बच्चे थे तो आपकी भी तो एक गाड़ी कोई
ड्रीम थी ये गाड़ी जो पापा चला मारुति 800 चलाते थे, वही मेरी ड्रीम थी। मुझे ये था कि काश मैं गाड़ी चलानी सीखी बचपन में। आने वाले हैं, कितने एक्साइटेड है किको। तो किको बच्चों के लिए क्या कहना चाहेंगे, किड्स को क्या कहना चाहेंगे, वो कितने वो आपको देखने के लिए कितने एक्साइटेड और कितनी मस्ती कर पाएंगे आपको देखकर अपनी टीवी पर।